तो यार मेरे कहने पे ना एक बार ये चटनी ज़रूर बनाकर देखना, इतनी डिलीशियस इतनी टेस्टी बनकर तैयार होती है ना कि इसको खाने के बाद आप सारी सब्जियां खाना भूल जाएंगे। तो इसको बनाने के लिए लेना है हमें ये धनिया, जो कि सर्दियों में स्पेशली आता है फूलों वाला। इसको तोड़ लेना है विद डंठल, मोटे वाले डंठल हटा देने हैं। फिर इसको धो के मिक्सी के जार में डाल देंगे। फिर 8 से 10 हरी मिर्च डालेंगे, जितना आप तीखा पसंद करते हैं आप एडजस्ट कर सकते हैं। 8 से 10 कलियां लहसुन और 3 टमाटर, 1.5 चम्मच जीरा और 1 चम्मच नमक डालकर इसका पेस्ट बना लेना है। फिर लेना है एक पैन, इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑयल, जीरा 1 चम्मच, और जीरा क्रैकर होने के बाद पेस्ट को डालकर अच्छी तरीके से इसका ऑयल रिलीज होने तक कुक कर लेना है। बस तैयार है हमारी डिलीशियस सी चटनी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना।